दोस्तों आपने बहुत सारे ट्रैक्टर देखे होंगे छोटे बड़े, पर ये है दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर जिसमें एक साथ 48 हल लगे हुए हैं जिन्हें चलाने के लिए 48 आदमी की ज़रूरत पड़ती है। इसमें फ्रंट में 4-5 लोग बैठे रहते हैं जिसको हैंडल करते हैं। एक आदमी इसको आगे से चलाता है और एक आदमी इसमें कोयला डालता है। इसमें टोटल कुल 48 हल लगे हुए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक तो ज़रूर बनता है इस ट्रैक्टर के लिए। फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।